Hello bachchon, let's read the question. Snake produce hissing sound through option A, vocal cord, option B, forceful expulsion of air from lungs, option C, forceful expulsion of air from nares, option D, forceful inhalation. इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्नेक्स हीजिंग साउंड कैसे प्रोड्यूस करते हैं। तो इस क्वेश्चन के लिए की कॉन्सेप्ट है स्नेक। अब स्नेक क्या होते हैं? स्नेक दे आर दी रेप्टाइल्स और वी कैन से दे बिलोंग्स टू द क्लास रेप्टिलिया। दे बिलोंग्स टू द क्लास रेप्टिलिया एंड दे आर द लिम्बलेस रेप्टाइल्स। दे आर लिम्बलेस रेप्टाइल्स। इन रेप्टाइल की क्या होती है? लिम्स नहीं होती, ना ही फोर लिम्स होती है, ना ही हाइंड लिम्स होती है। एंड इफ वी टॉक अबाउट द स्नेक्स, तो स्नेक्स कैसे होते हैं? दे कैन बी पॉइजनस, दे कैन बी पॉइजनस और नॉन पॉइजनस स्नेक्स हो सकते हैं। और जो स्नेक्स हैं, जब भी वो डेंजर फील करते हैं और जब भी कभी वो क्या होते हैं, एंग्री होते हैं, दे प्रोड्यूसेस अ साउंड नोन एज द हिजिंग साउंड। हिजिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं स्नेक्स जब भी वो क्या करते हैं, डेंजर फील करते हैं या फिर वो एंग्री होते हैं। और ये हिजिंग साउंड प्रोड्यूस कैसे होती है? इट इज ड्यू टू दी फोर्सफुल, इट इज ड्यू टू दी फोर्सफुल expulsion of air through nares। जब नेयर से क्या करते हैं, फोर्सफुल एक्सपल्शन करते हैं एयर का, सो क्या होता है, देयर इज द रेटल ग्लॉटिस। क्या होता है? ग्लॉटिस में क्या होती है? वाइब्रेशन होती है। ग्लॉटिस रेटल, जिसकी वजह से क्या होती है? हीजिंग साउंड आती है। और इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि स्नेक्स हीजिंग साउंड कैसे प्रोड्यूस करते हैं। सो ऑप्शन ए, वोकल कॉर्ड। सो दिस ऑप्शन इज रॉन्ग, क्योंकि जो वोकल कॉर्ड है वो हीजिंग साउंड प्रोड्यूस नहीं करती। ऑप्शन बी, फोर्सफुल एक्सपल्शन ऑफ एयर फ्रॉम लंग्स। सो दिस ऑप्शन इज ऑल्सो रॉन्ग, क्योंकि लंग्स में से जो एयर निकल रही है उसकी वजह से नहीं होती हीजिंग साउंड। ऑप्शन सी, फोर्सफुल एक्सपल्शन ऑफ एयर फ्रॉम द नेयर्स। तो यस, नेयर्स से जब फोर्सफुल एक्सपल्शन होती है एयर की, तब क्या होती है? ग्लॉटिस वाइब्रेट करता है और वो क्या प्रोड्यूस करता है? हीजिंग साउंड प्रोड्यूस करता है। ऑप्शन डी, फोर्सफुल इनहेलेशन। सो दिस ऑप्शन इज ऑल्सो रॉन्ग, क्योंकि इनहेलेशन की वजह से साउंड प्रोड्यूस नहीं होती। इट इज बिकॉज ऑफ द एग्जिट ऑफ द एयर, एक्सपल्शन ऑफ एयर की वजह से जो है हीजिंग साउंड प्रोड्यूस होती है। So this option is also wrong. So for this question, the final answer is option C, forceful expulsion of air from nares. I hope you understood it well. Best of luck. Thank you.